यह है दुनिया की सबसे स्मार्ट बर्ड। इसके शिकार करने का तरीका इतना यूनिक है कि आप सोचने पर मजबूर हो जाओगे। दरअसल जैसे ही बारिश की बूंदें जमीन पर गिरती है तो उनके गिरने से जमीन में एक वाइब्रेशन क्रिएट होता है और उसी वाइब्रेशन को सुनकर वॉर्म्स तुरंत बाहर आ जाते हैं। और ये बात शिगुन नामक इस बर्ड को अच्छी तरह से पता है, इसीलिए वॉर्म्स को बेवकूफ बनाने के लिए ये जमीन पर अपने पैरों से वैसे ही वाइब्रेशन को क्रिएट करती है जैसे कि बारिश की बूंदें गिरने पर होता है, जिससे वॉर्म्स को लगता है कि बारिश हो रही है और वो बाहर निकल जाते हैं, जिसके बाद शिगुन उन्हें पकड़कर खा जाती है।